आप देख रहे हैं खबरों की दुनिया TB1 न्यूज नेटवर्क। खबर बदायूं से है, जहां पढ़ाई के दौरान खांसी आने पर शिक्षा मित्र ने छात्र को पीटा। शिक्षा मित्र की पिटाई से छात्र हुआ बेहोश। छात्र के परिजनों ने पुलिस को शिकायती पत्र देकर की कार्रवाई की मांग। शिक्षा मित्र की पिटाई से छात्र के परिजनों में भारी आक्रोश। पूरा मामला सासवान कोतवाली क्षेत्र के सुरजावली गांव का। यूपी स्ट्रीट क्राइम संवाददाता नाजिर खान की रिपोर्ट।